दोस्तों सीआरपीएफ एचसीएम 2023 वालों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। सीआरपीएफ ने 1,41,000 से भी अधिक बच्चों का लिस्ट जारी कर दिया है टाइपिंग के लिए। तो जिन बच्चों का नाम नहीं आया था पहले वाले लिस्ट में, या अगर वो डिस्क्वालीफाई थे, तो अपना नाम इस सेकंड लिस्ट में चेक कर सकते हैं। मैं सेकंड लिस्ट आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा टेलीग्राम का, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या कमेंट में भी मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और इसके लिए आपको लिखा हुआ है कि आपके पास एडमिट कार्ड नहीं है तो भी आप विदाउट एडमिट कार्ड जा सकते हो। लेकिन उसके लिए आप जब वो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम देने गए थे, सीबीटी एग्ज़ाम, वहाँ पे आपको 2 एडमिट कार्ड मिला था। तो उसमें से एक एडमिट कार्ड आपको घर लेके जाना था, उसी एडमिट कार्ड को आप लेके जाओ, एंड साथ एक वैलिड आईडी प्रूफ जैसे कि वोटर कार्ड, आधार कार्ड, पैन कार्ड, कोई सा भी एक जिस पे आपको फ़ोटो लगा हो वो, और सीबीटी का एडमिट कार्ड 2 लेके आप जा सकते हो अगर आपके पास टाइपिंग का एडमिट कार्ड अवेलेबल नहीं है तो। चलिए दोस्तों, तो मैं लिस्ट दिखा देता हूँ उन कैंडिडेट्स का जिनका भी नाम आया है। दोस्तों ये लिस्ट है, यहाँ पे आप सीरियल नंबर देखो 65,820, मतलब ये है कि 65,819 कैंडिडेट जो पहले क्वालिफाई थे फर्स्ट लिस्ट में, एंड उसी के आगे से इस लिस्ट में दिया हुआ है। यहाँ पे आपका रोल नंबर है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे नाम, और यहाँ पे आपका सेंटर का नाम, एंड यहाँ पे स्टेट और डेट। तो इस लिस्ट में आप अपना डेट चेक करेंगे। डेट चेक करने के बाद आपके पास अगर एडमिट कार्ड टाइपिंग का अवेलेबल नहीं है तो आप सीबीटी एडमिट कार्ड, और जैसा कि मैं बताया हूँ, एक वैलिड फ़ोटो आईडी प्रूफ लेकर के आप जाएंगे। इस लिस्ट को आप, बहुत बड़ा है, इस लिस्ट को मैं लास्ट में करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे आप देखो, ये रहा 1,41,027 कैंडिडेट क्वालिफाई हैं। तो आप इस लिस्ट में अपना नाम और टाइपिंग की डेट देके और जाए अपने सेंटर पे, टाइपिंग दे बिल्कुल अच्छे से। ये लिस्ट सीआरपीएफ द्वारा इसलिए जारी किया गया है क्योंकि एचसीएम में बहुत सारे कैंडिडेट टाइपिंग में फ़ेल हो जा रहे हैं। तो आपको इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि टाइपिंग बिल्कुल अच्छे से देनी है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।